हेलो एवरीवन, दिस इज़ अभिषेक एंड योर मोस्ट वेलकम टू अवर चैनल एसएससी ई मैथ्स। देखिए दोस्तों, आज की छोटी सी वीडियो मैं सिर्फ और सिर्फ आपसे सॉरी बोलने के लिए कर रहा हूँ। बिकॉज लास्ट 3 डेज से मेरी वीडियोस नहीं आ पा रही हैं, बिकॉज हम लोग शूट नहीं कर पा रहे कुछ पर्सनल इश्यूज़ की वजह से। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप बिल्कुल भी पैनिक ना हो, ठीक है। आपको सारी की सारी वीडियोज़ दोनों शो, मॉर्निंग का 9 AM शो अर्थमेटिक का, और आपका जो एडवांस मैथमेटिक्स का जो आपका शो है इवनिंग का 4 बजे का ज्योमेट्री बेसिक का, वो आपको रेगुलर मिलने वाला है। उसमें कोई परेशानी आपको नहीं होगी, ठीक है। तो मैं आपको ट्रस्ट दिलाता हूँ, आपको कल से सारी की सारी वीडियोस रेगुलर उसी टाइम पे प्रॉपर मिलेगी। तो आप बस कंटिन्यू बने रहिए और पढ़ते रहिए फटाफट, और आपकी जॉब आप सिक्योर करिए, ठीक है। तो अभी इस छोटी सी वीडियो में सिर्फ इतना ही, ठीक है। मिलते हैं कल के सेशन में। जय हिंद, जय भारत।